केसंस फार्मा का मालिक अभी भी फरार है। राजस्थान की सिरप कंपनी है केसंस फार्मा। केसंस फार्मा कंपनी के मालिक है वीरेंद्र कुमार गुप्ता। राजस्थान में भी कई बच्चों की सिरप से जान चली गई थी। केसंस फार्मा के मालिक की गिरफ्तारी में हालांकि देरी हो रही है, जिसकी वजह से कई सवाल जरूर उठ रहे हैं। अभी भी फरार है केसंस फार्मा का मालिक। ये राजस्थान की सिरप कंपनी है और कंपनी के मालिक है वीरेंद्र कुमार गुप्ता। आपको याद होगा राजस्थान में भी कई बच्चों की जान गई सिरप की वजह से, लेकिन अभी तक केसंस फार्मा के मालिक को गिरफ्तार नहीं किया गया है, जिसकी वजह से कई सवाल जरूर उठ रहे हैं। एक तरफ इस मामले को लेकर लगातार कार्रवाई चल रही है। आरोपी रंगनाथन गोविंदन चेन्नई से पकड़ लिया गया है। मध्य प्रदेश पुलिस ने कार्रवाई करते हुए पकड़ा, लेकिन दूसरी तरफ केसंस फार्मा का मालिक अभी भी फरार है।